हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज जो हम बात करने वाले हैं इन दो मेडिसिन के बारे में, कोल्डमाइन सिरप के बारे में और कोडेस्टार डीएक्स सिरप के बारे में। दोस्तों बात करेंगे इस कोल्डमाइन सिरप को और कोडेस्टार डीएक्स सिरप को कौन कौन सी कंडीशन में दिया जाता है, इसका इस्तेमाल करने का क्या सही तरीका है, कौन कौन से इंग्रेडिएंट इन सिरप के अंदर इस्तेमाल किए गए हैं और इसके इस्तेमाल करने से कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों इस बदलते मौसम में बच्चों को होने वाली सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार जैसी समस्या होना बहुत कॉमन है। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में इन दोनों मेडिसिन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपके बच्चे को सर्दी, जुकाम, खांसी जैसी समस्या हो जाती है, इन दोनों मेडिसिन के इस्तेमाल करने से वो बिल्कुल दूर हो जाएगी। दोस्तों सबसे पहली मेडिसिन कोल्डमाइन सिरप है, जिसको लीफोर्ड हेल्थ केयर फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है। और प्राइस की बात करें तो 75 रुपीज़ में ये 60 ml की पैकेजिंग में ये कोल्डमाइन सिरप आता है। इंग्रेडिएंट की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर 3 तरह के इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं। फिनाइलनेफ्रिन 5 mg, पैरासीटामोल 125 mg और सट्रेजिन 5 mg। दोस्तों इन तीनों इंग्रेडिएंट को इसके अंदर IP इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग इस्तेमाल किया गया है। और दूसरी मेडिसिन जो है हमारे पास दोस्तों है कोडेस्टार डीएक्स सिरप। इसके अंदर 2 तरह के इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं, डेक्स्ट्रोमिथोफेन हाइड्रो ब्रोमाइड 10 mg और क्लोरफेनेरामाइन मिलेट 4 mg। इन दोनों इंग्रेडिएंट को इसके अंदर इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग इस्तेमाल किया गया है। और दोस्तों इसकी प्राइस की बात करें तो 95 रुपीज़ में ये 100 ml की पैकेजिंग में ये कोडेस्टार डीएक्स सिरप आता है। दोस्तों ये जो काम करता है बच्चों में होने वाली जुकाम को, खांसी को, स्पेशली दोस्तों ये खांसी के लिए बहुत अच्छा रहता है। यदि आपको बच्चों को सूखी खांसी, ड्राई कफ है तो उस कंडीशन में इसको दिया जाता है। और कोल्डमाइन जो है दोस्तों ये बच्चों में होने वाली बुखार, सर्दी, जुकाम उसके लिए बहुत हेल्पफुल होता है। इन दोनों मेडिसिन को दोस्तों यदि आपके बच्चे को सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार जैसी समस्या हो जाती है तो इन दोनों मेडिसिन को आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। दोस्तों ये कोडेस्टार डीएक्स सिरप जो आता है आप बड़ों को भी दे सकते हैं। यदि बड़ों को ड्राई कफ हो जाती है, सूखी खांसी हो जाती है, उसको भी दे सकते हैं और बच्चों को भी इसको दिया जा सकता है। दोस्तों बात करते हैं इसके डोजेस के बारे में, कितनी मात्रा में बच्चों को इन दोनों सिरप को देने की सलाह दी जाती है। यदि आपके बच्चों को सर्दी, जुकाम, खांसी जैसी समस्या हो जाती है, बुखार हो जाता है, तो उस कंडीशन में आपको इस कोल्डमाइन सिरप को देना होता है। दोस्तों 1 साल से लेकर 5 साल का आपका बच्चा है तो आपको 1-1 चम्मच देना होता है दिन में 3 बार। दोस्तों अगर आप इस दोनों सिरप को अपने बच्चों को देते हैं सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार जैसी समस्या में, तो देने से पहले एक बार आप इसकी बोतल को अच्छे से ज़रूर हिला लें, उसके बाद ही अपने बच्चों को दें। दोस्तों आप इन मेडिसिन को किसी भी केमिस्ट या मेडिकल शॉप से ख़रीद सकते हैं। आपको कोल्डमाइन सिरप के नाम से मिल जाएगा ये, और ये आपको कोडेस्टार डीएक्स के नाम से मिल जाएगा। आसानी से मिल जाएंगी दोनों मेडिसिन, बहुत ज़्यादा मार्केट में अवेलेबल होती हैं दोस्तों, और किसी भी केमिस्ट से आप इसको परचेस कर सकते हैं। दोस्तों इनके इस्तेमाल करने से बच्चों में कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। उल्टी हो सकती हैं, मतलियाँ हो सकती हैं, लूज़ मोशन हो सकते हैं। इसके कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट हैं जो इस्तेमाल करने से किसी किसी बच्चे में देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस दोनों सिरप को अपने बच्चों को देते हैं तो अपने डॉक्टर की देख रेख में ही दें। अननेसेसरी अपने बच्चों को आप इन दोनों सिरप को बिल्कुल भी न दें, क्योंकि दोस्तों आप अपने डॉक्टर के एडवाइस पर ही दें इसको। आई होप दोस्तों आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों।